कभी सोचा है, जो लोग तुम्हें सिर्फ तब याद करते हैं जब उन्हें जरूरत होती है, वो कभी तुम्हारे अपने नहीं होते। आजकल रिश्ते दिल से नहीं, काम से बनते हैं। जब तक तुम किसी के काम आते हो, तब तक ही तुमसे रिश्ता निभाया जाता है। और जैसे ही तुम ना कहना शुरू करते हो, लोग तुम्हें ही खराब कह देते हैं। इसलिए हर मुस्कान के पीछे का सच समझो, जमाना जरूरत का साथी है, वफा का नहीं।